हमेशा कर यही करता है, पता है मैं जब तैयार होती हूँ। मालिक छोड़ दो हमको मालिक। सोना बीच में ना करो, नहीं पता चले डायरेक्ट पैर डाल ले। काटने लगेगा ये। हाँ बस। काटता है मालूम है, काटने लेता है। उसका टॉय दे दो तो ताकि वो समझे कि हमको टॉय काटना है। टॉय दो वाइट वाला, उसके मुंह में पकड़ा दो, मुंह में बेबो, मुंह में तुरंत घुसा दो। वो डैडी के पास खेलेगा।